गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, हाउ आर यू। आप सभी, आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे घर पे। आज हम करेंगे साउंड ऑफ एच एस एस एच सी एच टी एच एंड सी के। पहला हमारा क्या है, साउंड ऑफ सी एच। जैसे कि हम ये देख रहे हैं, हमारी साउंड ऑफ सी एच है चॉक, CHAEL के चॉक, CHEST चस्ट, CHAIR चेयर, CHERRY चेरी, CHILLI चिल्ली, चॉकलेट, CHOCOLATE चॉकलेट। ऐसे ही साउंड ऑफ SH है, SS शीप, शर्ट, शार्क, शू, शावर, शीप। इसके देखा हाईलाइट किया हुआ इसको पिंक कलर से, साउंड ऑफ SH को और CH को। ऐसे ही साउंड ऑफ TH है थम, THUMB थम, THREAD थ्रेड, थर्मामीटर, थिक, थिन, थ्री। ऐसे ही नेक्स्ट साउंड है साउंड ऑफ CK ट्रक, TRUC के ट्रक, कॉक, डक, लॉक, फ्रॉक, लॉक। सो आज की हमारी वीडियो यहीं ख़त्म होती है।